हाँ तो किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान भाइयों को मेरा राम राम। तो किसान भाइयों, आज हम चलते हैं शाहपुर चौधरी, हापुड़, यूपी, जहां के विकास जी का सुअर फार्म है। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तो विकास जी, आप ये पिग फार्म कर रहे हैं। हाँ जी। तो आपको ये आइडिया कहाँ से आया और ये करने का विचार आपके मन में कैसे आया? तो आप जरा किसान भाइयों को बताएं। ये हमने हमारे गांव के आसपास भी खुले हुए हैं, हमने देखा। हम छोटे फार्मर थे, तो हमने सोचा कि कुछ बिजनेस करा जाए छोटा मोटा। हाँ, मतलब खेती से आजकल काम नहीं चल पा रहा। हाँ, खेती से आजकल काम नहीं चल पा रहा। जी जी जी। तो कि बिजनेस कर लें। अपना खेत था तो वहाँ देखा, एक दो जगह गए, घूमे फिरे और अच्छा लगा काम कि कम पैसों में ज़्यादा मुनाफा ले सकते हैं। जी जी। तो आपने ये जो काम तैयार किया और ये बिजनेस स्टार्ट किया, आपने इसमें कितना पैसा लगाया? इसमें हमारा शुरू में तो 7-7.5 लाख रुपए लग गए जी। सारा माल। आपने कोई लोन वगैरह लिया? नहीं, लोन नहीं, अपने पैसे से, अपने घर के पैसे से ही करा है सब कुछ। हाँ, मतलब अपने मिलने जुलने वालों से हाँ, लेके या कैसी अपने जुगाड़बाजी करके और ये काम स्टार्ट किया। हाँ जी। तो आपने स्ट्रक्चर पे कितना पैसा लगाया? जो ये बनाया है पूरा, इस पे आपने कितना पैसा लगाया? इस पे लग गया जी 5.5 लाख के करीब समथिंग। स्ट्रक्चर बनाने में 5.5 लाख रुपए। हाँ जी। अच्छा, तो और जानवर कितने के लिए? जानवर हमने 1.5 लाख रुपए के लिए जी 8 मादा ली जी और 1 नर लिया। अच्छा, 8 मादा ली थी और हाँ 1 जी, नर। प्रेग्नेंट मादा थी सारी 8 के 8 जो है प्रेग्नेंट मादा। हाँ थी। जी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो अब आपको कौन से सन में आपने स्टार्ट किया था ये? 2016 के लास्ट में, शुरू में करा था। अच्छा, 2016 के शुरू में। हाँ जी। और आज 19 की स्टार्टिंग है। हाँ जी। तो इस बीच में आपको कैसा एक्सपीरियंस रहा? जैसे कहते हैं कि कभी कोई बीमारी, कोई दिक्कत? नहीं, अभी तो ऐसी दिक्कत नहीं आई, बीमारी ज़्यादा की मतलब वैसे परेशानी आई हो? नहीं, ऐसी तो कोई इनकी जो है दवाई वगैरह करते हैं, क्या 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 शेड्यूल है आपका? दवाई वाई, वो एक तो जब मादान भी आती हैं तो उनके 2 दिन बाद वो लगाते हैं, 24 घंटे के बाद आयरन लगाते हैं जिससे कि स्ट्रोंग हो जाएं। अच्छा। उसके बाद हमारा कोई फार्म वाले एक बार ही लगाते हैं, हम 2 बार लगाते हैं। अच्छा, 10 दिन के अंदर फिर दूसरी डोज लगा देते हैं, तो उससे बच्चा स्ट्रोंग होता है और ना ही कोई दिक्कत होती है। तो मतलब ये कोई भी परेशानी नहीं आई जिससे कि तुम टाइम टू टाइम वैक्सीनेशन करते रहे और हाँ। जो है वो सब कुछ तरीके से हैंडल करने की वजह से हाँ तो आपको कोई दिक्कत वाली बात कोई नहीं दिक्कत नहीं। अगर कोई दिक्कत आ जाए तो क्या करते हो? फिर वैक्सीन आती है जी जी, उन्हें लगाते हैं। अच्छा, टाइम पे वो हाँ, वैक्सीन वगैरह कराते हो? पशुपालन विभाग वगैरह हाँ से जी, हाँ जानकारी जी, लेते हाँ हो जी, डॉक्टरों से? हाँ जी। अच्छा अच्छा। तो विकास जी, ये बताइए कि आपने जैसे मान लिया अब ये काम कर रहे हैं, हाँ जी, तो इसमें एक एवरेज प्रॉफिट का क्या हिसाब है? साल का समथिंग 20-22 लाख रुपए। 20-22 लाख रुपए हाँ की जी। आप मतलब अर्न कर लेते हैं? हाँ इससे? जी। जो ऑल ओवर खर्चा, फीड वगैरह सब खर्च करके, ट्रांसपोर्ट, जितने भी कर्मचारी, सारा हाँ बिजली का बिल, उस समथिंग 10 लाख रुपए उनका खर्चा आ जाता है। 10 लाख रुपए साल के बच जाते हैं। अच्छा, 10 लाख रुपए साल के आपको बच जाते हैं। हाँ जी। इसमें मतलब टोटल जो आपका टर्नओवर है वो 20-22 लाख रुपए का हाँ है। जी। और उस 20-22 लाख में से 10 लाख खर्च करके आप 10-12 लाख रुपए बचा लेते हैं। हाँ जी। तो आप मेरे को एक बात बताएं हमारे चैनल के माध्यम से कि अगर कोई नया किसान इस काम को करना चाहे, हाँ जी, तो वो क्या करे, कैसे करे? वो उसके पास जितना पैसा, जितनी जमा पूंजी है, वो 3 हिस्से में बांट ले। जी जी जी। एक तो पहला उसे बनाने में, इस स्ट्रक्चर को बनाने में एक तरफ पैसा कर दे, दूसरी तरफ जानवर लाने में, और तीसरा जो पैसा वो उनके खाने के लिए रखे। हाँ, क्योंकि इससे एकदम से हाँ कोई जी, 6-7 महीने तक कोई इनकम नहीं है, अपने धोरे से ही लगाना है। अच्छा, अपने पास से ही लगाना। हाँ जी। तो मतलब जो है कि उसे उनके खर्चे के लिए भी बैकअप की जरूरत है। हाँ जी। अच्छा अच्छा। तो और किसान भाइयों के लिए कुछ कहना चाहेंगे आप? बस यही है कि दुनिया की बातों पर ना जाएं, जो काम करना, जो मन में आ रहा है वो करें। हाँ जी, ठीक है। मतलब ये नहीं कि मतलब जो कोई कह रहे हैं तो उनके बातों में आ जाएं और ये तो सोचें कि भाई
बेकार है? नहीं नहीं, है? ये कोई बात नहीं होती है। ये काम छोटा बड़ा नहीं होता कुछ भी, सब काम बराबर होते हैं। हाँ जी। और जो है अर्निंग होनी चाहिए। हाँ जी, काम में कोई बुराई नहीं है। कोई बुराई नहीं है। तो किसान भाइयों, देखा आपने, सर ने हमको जो है ये बहुत अच्छी जानकारी दी। इस जानकारी देने के लिए रवि जॉन फार्मिंग लीडर का आपको बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। तो किसान भाइयों, ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारी वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को जरूर दबाएं और पेज को जरूर फॉलो करें हमारे को। तो मैं रवि त्यागी, बातें किसान की अपनी ही